दोस्तों, हम बात करेंगे एक कान की ऐसी बीमारी के बारे में जो वैसे तो तकलीफ नहीं देती है, लेकिन फिर भी मेंटली बहुत परेशान करती है। उस बीमारी का नाम है टिनिटस। टिनिटस यानी आपकी शिकायत रहेगी कि मेरे को कान में बहुत सारी आवाज़ें आती रहती है। कभी सीटी बज रही है, कभी या किसी को आवाज़ आएगी जैसे ट्रेन चल रही है या कोई मशीन चल रही है या झुंगूर बोल रहा है या मंदिर की घंटियों की आवाज़ है। ये बराबर कान में रहती है और ख़ास तौर से ये आवाज़ आप जब शांत माहौल में होंगे तो बढ़ जाएगी। ये एक ऐसी प्रॉब्लम है जिसको बहुत जल्दी से टैकल कर लेना चाहिए। आपको तुरंत डॉक्टर से इस चीज़ के लिए कंसल्ट कर लेना चाहिए। कुछ जांच इसमें होती हैं, जैसे हम ऑडियोमेट्री, इम्पीडेंस बोलते हैं, ये होना चाहिए, दोनों जांचें होनी चाहिए। ज़रूरत लगे तो एक्सरे या एमआरआई कराया जाना चाहिए। और ऐसे मरीजों को खास तौर से कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है, और वो है कि आपको तेज़ आवाज़ के नज़दीक कभी नहीं जाना है। कहीं पे भी शोर हो रहा है, पटाखे, ढोल, बैंड, लाउड स्पीकर, माइक, रेडियो, मशीनों की आवाज़, इंडस्ट्री की साउंड, तो ऐसी आवाज़ों से आपको जितना दूर हो सके आपको चला जाना चाहिए। अगर आप नहीं जाएंगे तो आपकी ये समस्या बढ़ने वाली है, इसलिए बचो। दूसरा, इस बीमारी में आपको एक बात का खास ध्यान रखना है कि आपको जुकाम ना हो। अगर जुकाम होता है तो आप नाक साफ ना करें, नाक को ऊपर ना खींचें। अगर ये प्रक्रिया आपने करी तो आप समझो आपकी ये आवाज बढ़ जाएगी। आपको इस बीमारी में चक्कर भी आ सकते हैं, तो डॉक्टर की सलाह हमेशा जरूरी है। इस बात का आप ध्यान रखें कि कुछ दवाइयां जो है वो आपको उपयोग में नहीं लेनी है, जिसमें जेंटामाइसिन, एमिकासिन, टोब्रासिन, दर्द निवारक गोलियां, कॉम्बिफ्लैम वगैरह, मलेरिया की दवाइयां, क्विनीन और क्लोरोकिन, क्लोरोम्फेनिकोल, ये कुछ दवाएं हैं जो आपको नहीं लेनी है जब तक मजबूरी नहीं आ जाए, जब तक डॉक्टर को लगे नहीं कि इसके बिना काम नहीं चलेगा। टीबी के अंदर आमतौर पे एक इंजेक्शन स्ट्रेप्टोमाइसिन पहले दिया जाता था, अभी भी कभी दिया जाता है, हमेशा नहीं देते हैं। उस इंजेक्शन को बहुत सोच समझ के लगवाना है। तो ऐसी स्थिति में आप अपने किसी भी बीमारी में जब डॉक्टर से मिलते हैं तो उनको कहें कि मेरे कान में इस तरह की प्रॉब्लम है, तो ऐसी ये जो दवाइयां हैं इनका उपयोग न कराएं। अगर ज़रूरी है तो ही दें, बाकी नहीं दें। अगर ये छोटी छोटी बातों का बचाव आपने कर लिया तो आप समझो आपकी ये कान की आवाज़ पे आपने कंट्रोल कर लिया।